الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے بیلی بابا جی بلند دروش پڑھو صلاة माशाल्लाह अजीम शान महफिल मैं खुद हैरान अभी आज की हो गया इस इलाके च ते मैं अब खुद परेशान है क्योंकि सारे संगी अब मेरे घर दी महफिल है कल परसों देते हाजिर हूं तो इस वास्ते सारे जरा खुश होकर बैठो हजूर दी महफिल है अल्लाह ताला मेरे तमाम दोस्तों भाइयों वीरां दी हाजरी अपनी बारगाह में जज़ल विच कबूल फरमाए बाबा जी तुसीं तशरीफ ले आओ किबला अनीस साहब نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم آجو بھائی خوشبو والے آجو ٹھیک ہو گیا معاملہ ماشاءاللہ ایتھے بیٹھ جو کے دے تو ایتھوں لے لو لنگر دے جیب وچ کڈنا ضرور جڑا کڈن لے اونوں نہیں چھڑنا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم آقا انعامدار مدنی تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم سرکار نے ارشاد فرمایا جنہ میرا امت ہی شب جمعت المبارک میری ذات دے دس مرتبہ درود پڑے کتنے مرتبہ جدو پچھلے واری اسی آئے سا ادھر رمضان دا چاند چڑھ چکے اسی آلے ذرا تھوڑی دی دیر انشاءاللہ میں تے کوشش کر رہا سی بھی شب رات نو محفل ہوندی لیکن پھر شب رات بھی گزر گئی پھر وچ برات آ گئی پھر ایک برات ہور آ گئی پھر کل پھر برات آ گئی چلو اللہ میرے بھائیوں نو خوشیاں عطا فرمائے جتنے بھی تسی معزز میرے بھائی تشریف فرماؤ سرکار دی بات کرو سرکار دا فرمان سنو نبی پاک علیہ السلام ارشاد فرمایا جدوں میرا کوئی امتی میری ذات ببرکات تھی شب جمعت المبارک دس مرتبہ درود شریف پڑھدا ہے قیامت والے دہاڑے میں محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امتی دی شفاعت فرماواں گا سبحان اللہ کہہ لو اس گل تے نہیں تے تساں مینوں دس دے میں کو ٹرک اپنا ہور تو سادھ لیندا تہاڈے تو چوکھے آ جانا سی پکی گل ہے اے نہیں کہ تھوڑے بھی تھی الحمدللہ سرکار دے کافی دیوانے تھوڑے ارد گرد حضور دے پروانے پھر دے نے حضور دی بس میں جدو بھی بیٹھو کدی کسے تے احسان نہ کرو کہ میں مولوی صاحب نے سننا ہے میں نعت خان صاحب نے سننا ہے میں نقیب صاحب نے سننا ہے میں چوری حنیف صاحب تے احسان کرن آیا چھوٹے بھائی تے اس نہیں ایک دل وچ تمنا رکھے یا اللہ تیرے اور تیرے محبوب دی رضا واسطے جا رہے ہیں ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲੰਗਰ ਦੇਣਾ ਪੈਸਾ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ 10 20 50 ਰੁਪਏ ਛੱਡਣਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਾਣੇ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡਾ ਵੀ ਤਜਰਬਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਕੌਮ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ 50 ਰੁਪਏ ਛੱਡ ਕੇ 20 ਵਾਲਾ ਇਧਰ ਉੱਠਦਾ ਹੈ 50 ਵਾਲਾ ਇਧਰ ਉੱਠਦਾ ਹੈ 100 ਵਾਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਠਦਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕੋਈ ਤਮੰਨਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਤਮੰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆ ਜਾਏ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਨਾਬ ਦੀ ਵੀ ਅੱਛੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਪੜਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਵੀ ਅੱਛੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਇਹ ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਕਿਨੂੰ ਪੇਟ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ
हर बंदे नूं पेट लगा मेरा भाई, हर बंदे दा सिस्टम है। ये मालिक ने एक सिस्टम बनाया सरकार दे जिक्र दा सदका। अल्लाह किसे नूं हुजूर दी नातखानी दा सदका रिज़्क दे रहा है, वो किसे दे जरिए नाल दे रहा है। ये तुहाडी मुहब्बत है, तुहाडा प्यार है, लेकिन सब तो पहली चीज जिहड़ी है ना वो ये वे कि हुजूर दी मुहब्बत, सरकार दा प्यार, सरकार दी मुहब्बत। जिहड़ा जिहड़ा हुजूर दी मुहब्बत च आया थोड़ा जिहा जरा अपने चेहरे मुबारक नूं थले चादर ला के ते नबी पाक दे दरूद पढ़े शुरू कर रहे माशाल्लाह, ताकि जरा सोहणे मुंह में चेक कर लवां भी ये जिहड़े लुकारे च छुपे बैठे ने भी आशिक बैठे होने ने माशाल्लाह। छुपिया चोर होंदा है ते जिहड़ा सामने आउंदा वो आशिक होंदा है। हुण मैं चेक करना भी फिर तुसां ओही बैठे हो या फिर सरकार दे आशिक बैठे हो। तुहाडा बहुत शुक्रिया। पढ़िए दरूद सलात हो जिन्हें जिन्होंने आंदा दरूशे पढ़िया था, क्योंकि मैं बैटरी चार्ज कराई है कल बाबा जी पीर बहादुर शाह काजमी दरवाजे ते अद्धी हो गई है, इंशाल्लाह मजीद थोड़ी जी रोंदी होने हो वे सी इंशाल्लाह। सलात हो शान वखरा आमिना जिदा जिदा यकीन हो पढ़िया जे शान बखरा आमीना दे आ शान बखरा। अगर हुजूर दी जात अच्छी लगती जे तो जरा थोड़ा जहा मुंह खोलना मेरे मिठे भाइयों। शान बखरा क्या बात है सनी अफजाल तेन अल्लाह सलामत रखे। शान वखरा अच्छा माशाल्लाह मेरे अपने बेटी बिराए पढ़ते ने, मैं तुहानू कसम वास्ते रखे भी मैं थोड़े से कसम चुकवानी है। शान वखरा अज दूल्हे भी पढ़ो तो मुदस्सर भी पढ़ो। शान जब तक तुझे सारा नहीं पढ़ना मैं भी रात 2 बजे तो पहले स्टेज को नहीं छोड़ना, लेट तो मैं हो गया। शान बकरा मैं कि ना पढ़े लिखे भाई बैठे हो, मैं कदीश पाक चिबला अनीफ भाई तुम वे बिरा हो उस्ताद बैठे ने खुदा दी कसम है जहांगीर सुनो सुनो भाई जाफर भाई आप सब किबला मेरी सरकार ने हुजूर दे चचा जनाब हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला नो हुजूर दी नात पे पढ़दे सरकार दे सामने हुजूर मिंबर ते बैठे सरकार दी नात पे पढ़ेंदी ते सरकार दे हाथ उठे। ए नवी जिहड़ी सरकार है इहदी गल नहीं करन दिया, ए पता नहीं 6 महीने चलनी भी है जे नहीं, इहदी नहीं गल करन दिया। मैं लजपाल नबी दी गल कर रहा, मैंने लगता तुझे समझे कोई नहीं क्यों जी मियां वसीम जाकिर खुदा दी कसम है मेरे भाई हुजूर दे हाथ उठ गए किबला आप साहब मेरे लजपाल मुस्तफा अल्फाज सुनो चाचा जी मेरे आका ने भला की फरमाया या अल्लाह मेरे चाचे दे मुंह नु सलामती अता फरमा। सदाम हुसैन बेटा ए हुण अजकल नवा भी कल परसों दा निकला फिरदा वे तू सदाम साडे ओ जिहड़ा मरिया शहीद सी ओ भी जिंदा हो गया, ए भी खबर मैं सुन रहा सोशल मीडिया दे उत्ते। तो मेरे भाई सुनियो जरा सरकार ने दुआ च दित्ती सुनियो हजूर दुआ च दित्ती ओ जिन्नू पीर दुआ देण वह अपने बख्तां ते नाज करे, जिन्हों सोना सैयद ज्यादा दुआ दवे उन्होंने अपने नसीबे ते नाज करे, जिन्हों उस्ताद दुआ दवे बंदा अपने बख्तां ते नाज करे, जिन्हों दुआ माँ दवे चंगा पुत्र होवे ते दुआ लवे, जिन्हों बाबा चा दुआ दवे अच्छा बच्चा अपने बाप की दुआ सुन के खुश हो जाए, ते जिन्हों दुआ ही हुसैन का नाना अता कर दवे, जिन्हों दुआ ही जहरा का पाक बाबा अता कर दवे उसकी जिंदगी का क्या मकाम होना है। नबी पाक ने सलातो सलाम ने फरमाया चाचा या अल्लाह मेरे चाचे दे मुंह नूं सलामती अता फरमा दे। अल्लाह दी इज्जत दी कसम है सरकार दी दुआ सी ते हजरत अब्बास पुछते ने या रसूलल्लाह सिर्फ मेरे वास्ते दुआ है, लफ्ज़ सुनिया हुण मेरे वास्ते दुआ है, हजूर फरमाया नहीं जेड़ा मेरा उम्मत दी मुहम्मद दी नात पड़ेगा अल्लाह उहदे मुंह नूं सलामती अता फरमावेगा। एक बार आखे सुभान अल्लाह उधारी सुभान अल्लाह अगले साल वास्ते। बहुत शुक्रिया तुहाडा। जिहड़ा बंदा चाहुंदा मेरा मुंह सलामत हो जाए वो बंदा जरूर से पढ़े सलात हो। शुक्रिया जी।
शान वखरा आमिना दे। मैं ज्यादा तेन तंग नहीं करांगा, पिछु भी दो तीन नाथ खान ने अलामा साहब का खिताब है। शान वखरा आमिना दे, शान वखरा आमिना दे, लाल दा कोई नहीं हो सोना सोने दे, हजूर की शान अच्छी लगती है। एक बारी मेरे इंज करके आखना है, शान शान वखरा। मूवी वाला कि दे गया, वो थोड़े नाल आया, उन्होंने तो थाने दे दियो। शान वखरा मीना दे ला जेड़ा बंदा अपनी ड्यूटी ते गैर हाजिर है वो फिर उधर ही रहे। शान क्यों सर, शान बखेरा मीना दे लाल। और सुने शेर सुने, आप सब बहुत शुक्रिया। सदा जगमगावन के तेरे नसीबा दे चरा किवें तू रवि सोने दे दीवे वालदा। माशाल्लाह, तू रवि सोने दे दीवे। तुसी मेरे सोने वीर बड़े सोने लग रहे, सोने माशाल्लाह। एक बार इन चादर तो हाथ बार करके शाल वखरा जिना जिना नू मेरे आका का जिक्र प्यारा लगता बोलो शान। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया थोड़ा। अल्लाह ताला दी हमदो सना तो बाद बड़ी ही अकीदत और मोहब्बत नाल हदियाए दुरूद और सलाम दा नजराना पेश करने तो बाद इंतहाई वाजिब तआज़ीम, वाजिब एहतराम, मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम ज़ीवक़ार उलमाए ज़ेहतशाम सदात गिरामी नाद खाना दे श्री लसान नकीब महफिल साहिब मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम बुजुर्गो और भाइयों, पर्दे दी हालत सुनने वाली प्यारी इस्लामी बहनों और बेटियों, माओ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सारे सलाम का जवाब दे, सलाम अकीदत और मोहब्बत पेश करने तो बाद आज दी माशाल्लाह खूबसूरत महफिल आका दी महफिल गरीबां दे वेड़े खूबसूरत बज़्मे मुस्तफा मेरे इंतहाई बुजुर्ग मेरे बड़े भाई चौधरी मोहम्मद हनीफ आराई साहिब ने अपने लखते जिगर चौधरी मोहम्मद असद हनीफ साहब आराई दी शादी दे मौका थे, मेहंदी दे मौका थे, हुजूर दी महफिल सजाई है। अल्लाह करीम मेरे बड़े भाइयों नो दाराएं दियां सादता नसीब फरमाए। अल्लाह करीम मेरे छोटे बच्चे नो, मेरे वीर नो, मेरे भाई नो अल्लाह
नेक ख्वाहिश नेक तमन्ना हमेशा अल्लाह कबूल मंजूर फरमाए। मेरी खुशबख्ती खुश नसीबी सदा दी मौजूदगी दे अंदर मेरे बाबा जी पीर तरीकत और हबर शरीयत सैयद सदात बाबा जी पीर सैयद मोहम्मद बहादुर अली शाह साहब काजमी रहमतुल्लाह अलैह तआला आप दी शहजादगान बाबा जी पीर सैयद मोहम्मद कासिम अली शाह साहिब जीद शरफहु आप दे लखते जिगर आप दे साहिबजादगान बैठे ने भावे वड्डे आ जान भावे छोटे आ जान मुड़ सरदार सरदार ही होंदा है। पता नहीं शायद तुहानू समझ नहीं आई ते मैं जो कह ये तुहानू पता है मैं सैयदजादा दे सर तों पैसे सटे ने इहदे ते भी काफी सारा इतराज हुंदा है वो भी मैं इंशाल्लाह इतराज दा जवाब देंगा थोड़ी देर तो बाद। तो गिरामी कदर जितना कायनात रसूलुल्लाह दे बच्चां दा हया करोगे अल्लाह तुहानू उतनी इज्जत अता करेगा वरना मैं बड़े बड़े बादशाह जिन्ना थोड़ा जिहा सैयदा नाल पंगा लिया है ते मैं डिगदा वेखिया फिर इंज डिगे ने फिर उठ नहीं सके ते भावे खुदा दी कसम ने मीसम जैसा नौकर होवे सूली ते चढ़ जाए ते बादशाह पूछे बे ओ मीसम हसदा पे खैर है उन्हें के मेरे मुर्शिद फरमाया सी मीसम तू सूली ते चढ़ेगा ते ध्यान करी घबराई नहीं ये तेनों मुश्किल कुशा अली का फरमान याद रहना चाहिए। जरा बंदा मौजूद बैठा एड्डी वड्डी गल ते भी नहीं बोले ते फिर तेनों अपनी अम्मी की कसम है सुभान अल्लाह कह ले। बहुत शुक्रिया थोड़ा अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे हुजूर दी औलाद तशरीफ फरमाने अल्लाह बरकात नसीब फरमाए। तिलावत कलाम पाक भाई खुशी कारी मुनीर अहमद साहब सुल्तानी साहब को समाप्त फरमाई उस्तादी अजी वकार जनाबे किबला कारी मोहम्मद आसिफ साहब जीद शरफो आपने तलावत फरमाई सरकार दे सनाखाना पढ़िया फक्तन फबक्तन साढ़े प्यारे भाई शहनशाह नकाबत फसीह निशान जनाबे डॉक्टर भाई मोहम्मद जाफर हुसैन कादरी साहब आपनो भी तुम समाप्त कर रहे हो और मेरे तो बाद भी समाप्त करोगे और फख्र जंग भाईजान जनाबे छोटे भाई मोहम्मद मुबशर अली साइन साहब ने सरकार की बारगाह में हदिया पेश की थी। मेरे बच्चे नाशरी पढ़ी तुसा सारे सुनी सरकार का सदका अल्लाह हाजरी कबूल फरमाए। जितने भी मौजूद मेहमान तशरीफ फरमाओ बिलखसूस मेरे छोटे भाई चौधरी फौजी मोहम्मद कामरान साहब बाबा जी चौधरी मंजूर हुसैन साहब भाई फौजी मोहम्मद जीशान साहब जनाबे भाई मोहम्मद मुदस्सर हुसैन अरई साहब और जनाबे मोहतरमुल मकाम भाई मोहम्मद तारिक हनीफ साहब और दीगर सनाखान मुस्तफ़ा हजूर आशिक भाई सदाम हुसैन साहब आशिक रसूल चौधरी मोहम्मद नवीद हुसैन शहीन साहब जनाब आमिर भाई जितने भी तुसी मौजूद मेहमान कैसर भाई सरकार दे गुलाम और मैं जिन्हें वसादत नाल दूसरी मरतबा में हाजिर हो रहा हाँ आशिक रसूल भाई जनाब मोहम्मद शहबाज सागर साहब इन्हों की वसादत नाल हाजिर हाँ अल्लाह हजूर का सदका हाजरी कबूल मंजूर फरमाए। पीर बाबा जी बहादुर शाह सरकार दे इमाम खतीब किबला उस्ताद जी वखार बैठे ने आप सब तशरीफ फरमाने मैं गुजारिश करांगा महफिल पाक दे विच आलम दीन ढूंढिया करो जिथे भी आलम दीन बैठा होवे उन्हों उठा के स्टेज पर लिया करो उन्हों इज्जत दो एहतराम करो जिन्हें कुरान दे कारी की इज्जत की समझो उन्हें मुस्तफा की इज्जत की उन्हें सरकार की इज्जत। मेरे भाई बैठे हो बहुत शुक्रिया थोड़ा रमजान भाई छोटे लाला जी मैं असमाय गिरामी तो वाकिफ नहीं अब्बास भाई आमिर हुसैन अल्लाह सब दे जिंदगी च बरकत अता फरमाए। ये मोबाइल फड़ो फोन सुनने की इजाजत कोई नहीं इन्हें जेब पा लो जिशान भाई शुक्रिया इजाजत दो तो मैं उधर बिना ताखीर आगाज़ गुफ्तगू करो जनाबे आशिक रसूल भाई मोहम्मद वसीम जाकिर अरई साहब माशाल्लाह अल्लाह करे इन्हां दे ते भी ना को कट्टे दी बोटी चढ़ जाए एक साडा भाई है अल्लाह जिंदगी अता फरमाए सो सामी दी गिरामी कदर मेरे भाईओ मैं कुरान पाक दियां दो आयत करीमा तुहाडे सामने तलावत कीतियां ने एक विच मैं करना सरकार दा जिक्र अपने वक्त दे विच रह के यकीन जानो 12 बज गए ने मैं 50-40 मिनट ते शुरू होया ते मैं कम से कम 2:30 बजे तक मैं खिताब करना है कोई सुनने वाला जेड़ा सुनेगा इतनी देर तक है ते थोड़ी मेहरबानी बहुत शुक्रिया जी ए शहबाज भाई दी मोहब्बत अल्लाह सलामत रखे सामी ने गिरामी कदर एक दे विच अल्लाह ताला ने अपने महबूब दी अजमत और शाना खुद खालिक ने बयान कीतियां ने
एक आयत अल्लाह ताला ने उन्होंने लोगों का जिक्र किया जिन्हें खुदा का भी जिक्र किया है सोने मुस्तफा का भी जिक्र किया खुदा का भी जिक्र किया हूँ तुम सुभान अल्लाह बोलो मैं बिला तखीर तुम्हें कुरान सुनावा मैं एक अदी उन्हें लोगों का जिक्र करना जिन्हें खुदा खुदा दे मुस्तफा का जिक्र किया है वो हस्तियां होशन जिन्हों का बिच जिक्र हो जाना है तो मैं शादी के मौके पर शादी पढ़ सकता तो सामी निगरामी कदर मालिक ने ऐलान फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरफअना लका ज़िक्रक बेशक हमने अपने महबूब के जिक्र को अपने महबूब के लिए बुलंद फरमा दिया मुख्तसर जुमले के अंदर प्यारे भाईजान आपके नाम से वाकिफ नहीं हूँ अल्लाह और अल्लाह का रसूल आपके नाम जानता है आप मेरे भाई हैं मैं आप पढ़े लिखे दोस्तों से मुझे खुशी होती है जब कोई पढ़ा लिखा बंदा तवज्जो करता है ना क्योंकि ना मैं बच्चा हूँ ना बच्चों में गुफ्तगू कर रहा हूँ मैं मिम्बर रसूल पे बैठा हूँ उलमा तशरीफ फरमाए पढ़े लिखे हजरात के अंदर गुफ्तगू करने का आदि हूँ और फिर मजा आता है जो जब कुछ सुनाई दे आगे से मोहब्बत करने वाला हो तो सामी ने गिरामी कदर मालिक इरशाद फरमांदे ने वरफअना लका ज़िक्रक बाबा जी मंजूर हुसैन साहब तुम भी थोड़ी देर होना साढ़े सामने आ जाओ सारे काम निपटा दा फौजी कामरान ही काफी है तुम सारे फौजी मेरे बिरा मेरे को आ जाओ शुक्रिया तुम चलो फौजी तो नहीं ना फौजी बात लगी हुई है जी तो मेरे भाई खालिक ने ऐलान फरमाया वरफअना लका ज़िक्रक वसीम भाई बेशक हमने अपने महबूब के जिक्र को अपने महबूब के लिए बुलंद फरमा दिया गिरामी कदर दोस्तों इस आयत करीमा तो अफजाल भाई पता चल रहा है कि मेरे रसूल का जिक्र ना तो अमानुल्लाह सिबागी दी ज़बान दा मोहताज है ना तो मेरे आका का जिक्र भाई जाफर हुसैन कादरी की जबान का मोहताज है ना मेरे रसूलुल्लाह का जिक्र भाई वसीम का जिक्र जबान का मोहताज है ना मेरे मुस्तफा का जिक्र हाफिज़ साहब की जबान का मोहताज है मेरे नबी का जिक्र ना बाबे हनीफ की जबान का मोहताज है ना मेरे भाई आमिर की जबान का मोहताज है ईमानदार ने दसो मैं हाथ जोड़ के तुहाडे अगे पिया पुछना जिहदा जिक्र खुद खुदा बुलंद करे ओए बाबा जिक्र ओ बुलंद करदा है जिहदा सानी कोई नहीं जिहदा सानी कोई नहीं या अरे वग जावे अजे तो या जवाब दवे अजे मेरे रसूल का जिक्र ओ बुलंद पिया करता है जिदा जग विच सानी कोई नहीं अल्लाह की कसम है जिदा जिक्र खुद खुदा बुलंद करे इस बात तो पता चलिया ना को खुदा दा सानी हो सकता है ना हुसैन दे नाने दा को सानी हो सकता है नारे तकबीर नारे रिसालत सत रुपए पेट्रोल माशाल्लाह जू ही वजीर आला साहब ने कदम रखे पेट्रोल सत रुपए महंगा ये तुहानू मुबारक होवे सुभान अल्लाह बोलो बड़ी मेहरबानी ना कौम बदलनी है ना मुल्क बदलना है बस एक ही गल होनी है उदू बदलिया जाना है जदों निजामे मुस्तफा तशरीफ ले आएगा जदों निजामे मुस्तफा तशरीफ ले आएगा बेशक हमने अपने महबूब के जिक्र को भैया बुलंद कर दिया और सजना असि तुम जिन्ना तरला मारीये तुम सुभान अल्लाह ना आखो क्या असि तुहाडे सिरे सोटा मार देना है खुदा की कसम है कभी नहीं तुहाडा आन दा शुक्रिया तुहाडे बैठन दा शुक्रिया और यार तुसी चल के आयो तुहाडी जुत्ती नू सलाम है तुसा मुस्तफा वास्ते आयो और लोको जिदे जिक्र वास्ते आयो और इतना बुलंद है जिस सोने का जिक्र एडा उच्चा है अल्लाह जानदा मुस्तफा खुद कितना उच्चा होगा यार अल्लाह जानदा मुस्तफा कितना उच्चा होएगा आओ अल्लाह का कुरान सुन दे जाओ खुश हो जाओ बड़ी मेहरबानी मैं अपने भाइयों का ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता सुन दे जाओ मेरे खालिक मौला ने ऐलान फरमाया है वरफअना लका ज़िक्रक बेशक हमने अपने महबूब के जिक्र को अपने महबूब के लिए बुलंद फरमा दिया या अल्लाह कितना जिक्र बुलंद है मेरे मुस्तफा दा जनाब क़िबला उस्तादी तवज्जो दा तालिबा मेरे मालिक दा ऐलान होया फरमा जमीन मेरी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा मशरक मेरी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा मगरब मेरी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा शमाल मेरी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा जनूब मेरी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा आओ आगे चलिए मेरा मालिक ऐलान पिया करदा है फरमा पहला आसमान मेरा होएगा जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा दूजा आसमान मेरा होएगा जिक्र मुस्तफा दा होएगा चौथा
आसमान मेरा खोएगा जिक्र मुस्तफा दा होएगा पंजवा आसमान मेरा खोएगा जिक्र मुस्तफा दा होएगा छठा आसमान मेरा खोएगा जिक्र मुस्तफा दा होएगा सातवां आसमान मेरा खोएगा जिक्र मुस्तफा दा होएगा ला मकादिया बुलंदियां मेरिया गौणगियां जिक्र मुस्तफा दा होएगा पता नहीं तुसा और की सुनना चाह रहे हो मेरे भाई भाई वसीम तवज्जो करना अल्लाह वास्ते जनाबे भाई जाफर हुसैन कादरी साहब आज तुसा ते मैं एक दूजे नु सुनाना है जरा गौर से सुनना मेरे छोटे भाई अल्लाह फरमांदा ला मकादिया बुलंदियां गौणगियां जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा फरमा सिदरा होएगा जिक्र मुस्तफा दा होएगा जदू हू हू दिया जरब आउणगियां उत्थे भी जिक्र मुस्तफा दा होएगा आगे चलिए जरा फिर मेरे मुस्तफा दा जिक्र आसमान और जमीन तो चलिया फरमा जिक्र जनाबे जबान आदम अलैहि सलाम दी होएगी जिक्र मेरे रसूलुल्लाह दा होएगा जबान जनाबे शीश अलैहि सलाम दी होएगी जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा बिस्मिल्लाह बाबा जी जबान जनाबे हजरत खलील दी होएगी जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा बिस्मिल्लाह बाबा जान जबान जनाबे हजरत इस्माइल दी होएगी जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा जबान जनाबे हजरत याकूब दी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा जबान जनाबे यूसुफ दी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा जबान जनाबे हजरत इस्माइल दी होएगी जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा जबान मुबारक जनाबे इदरीस दी होएगी जिक्र मेरे मुस्तफा दा होएगा जबान हजरत मूसा कलीम दी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा जबान हजरत जनाबे यहया दी होएगी जिक्र मुस्तफा दा होएगा या हुन सारे बज जाना या जुमला सुन के जवाब दे जे आवाज सुनया जिक्र मुस्तफा दा होएगा जबान मेरे कलीम दी होएगी और एक जुमला दे रहा चौरी हनीफ साहब आवाज सुनया जिक्र मुस्तफा दा होएगा इलाका तहसील शोरकोट अड्डा कैंप भरवाना दे करीब होएगा घर फौजी हनीफ दा होएगा बंदे मेरे घोड़ के जिक्र मेरे मुस्तफा दा हो रहा है तवज्जो के नहीं अगर दिल खुश हो रहे तो मीठी जबान ना बोलो सुभान अल्लाह सदा सलामत रहो मेरे भाई मैं बिल्कुल गुजारिश करना चाह रहा जनाब दे अखा दा वजू कराना है छुट्टी लेके इजाजत चाह लेनी है मेरे नबी दा जिक्र हाफिज साहब इतना बुलंद है अल्लाह दी कसम है जिन्हों रब बुलंद करे उन्होंने कोई इज्जत तो घटा नहीं सकता आओ मेरी सरकार दे दीवानो फिर मैं जिक्र मुस्तफा तो हदीस सुनाना जावा किताब दा नाम है मदारिज नबुव्वत लिखण वाले मुल्ला मोइन काशवी जिल्द नंबर 3 मेरे रसूल कायनात दे प्यारे गुलामो बिल्कुल उलमा दी तवज्जो चाहवांगा जनाबे सरकार दे दीवानो थोड़ी जी जनाब अफजाल पे इको कम रखिया जे मौला जिंदगी देव ने मेरे लजपाल नबी ए कौन है दे प्यारे दीवानो मेरे नबी दा जिक्र इतना बुलंद है एक यहूदिया जिदा नाम जलाबीब है शबाज हुसैन मेरे वल तवज्जो मेरे निक्के वीर मेरी सरकार दे दीवानो तुसा लोगों नु हदीस सुनानी है डॉक्टर साहब पूरी तवज्जो रखिया जे सरकार दे प्यार करने वाले हो यहूदी दा जलाबीब ए तौरात इंजील ज़बूर दा आलम है ए बुढ़ापे च पहुंच गया है इदी औलाद कोई नहीं एक दिन अपने पुत्र दे सामने बैठ के जे हाथ मांग के दुआ करदा है आंदा मेनू पुत्र दे दे लेकिन मालिक दी मर्जी है रब ने फिर पुत्र दे छड़िया उदा नाम रखिया अहबाबिल जलाबीब जितने तुसी जवान बैठे हो जरा गौर से सुनिएगा अहबाबिल जलाबीब पुत्र दा नाम रखिया मेरे वड्डे भाई जान बैठे ने अल्लाह ने पुत्र दिता ना रखिया कामरान अल्लाह ने पुत्र दिता ना रखिया असदुर रहमान अल्लाह ने पुत्र दिता नाम रखिया तारक उर रहमान मैं कह रहा बाकी ये जान देने मेरी सरकार दे दीवाने हो हर बाप दी ख्वाहिश होंदी है मेरे पुत्र दा नाम सोना होए आवे को सैयद जादे बैठे ने अल्लाह दी कसम है भावे सरदार निक्का होवे भावे सरदार वड्डा होवे पर सैयद सैयद ही होंदा है तेरे लजपाल नबी कौन है दे दीवाने हो
अज बच्चा पैदा हो गया, बचपन गुजरिया आफा बिन जला बीब दा, लड़कपन गुजरिया जवानी आ गई। थोड़ी तवज्जो है कि नहीं भाई नवीद हुसैन शहीद, भाई वसीम गौर करया जे, तेरी सरकार दे दीवाने हो, ए बच्चा जवान हो गया, 18 साल उम्र हो गई, बाबा बुढ़ापे च ढल गया। एक दिन अद्धी रात वेला होया, बाप ने अपने पुत्र नु बुला के आख्या, बेटे तेरा दिल करदा जरा तू अज मैनूं सोहणे कपड़े पवा, तेरे हत्थां तों कपड़े पाणे ने। अज बाप दे कपड़े खोलण वास्ते उन्हें संदूक खोलीए, सुनिया हसन भाई अल्लाह तेनूं तरक्कियां देवे मेरे निक्के वीर, यकीन जाणो जदों संदूक खोलीए, अज संदूक दा बुआ खोलिया है, इक सूट कपड़िया दा कढ़िया है, दूजा सूट कढ़िया है, हत्ता के 11 सूट कढ़े ने। उस सूट दे थल्ले इक सफेद रंग दी डिब्बिया कढ़ी है, इक डिब्बी नूं फड़िया, बाबा जला बीब वेखदा पिया, हाथ विच फड़ के आंदा है, अहबाब पुत्तरी नूं नहीं खोलना। आंदा बाबा फिर ज़ियादती कीती आ, इहदे अंदर किहड़े खजाने छुपा के रखे नी, बाबा ज़ियादती कीती आ, इहदे अंदर किहड़े खजाने छुपा के रखे नी, तेरा कल्ला पुत्तर सा ज़ियादती कीती हूं, इहदे विच खजाने छुपा के रखे ने। दिल च ख्याल आ गया, वीर जी मैनू तुहाडे आंसुआं दी कसम है, अज जदों बाबा रोया है, आंदा पुत्तरा मेरे आंसू वेख मैं तेरे कोल कोई शाय नहीं छुपाई। आंदा बाबा फिर इहदे अंदर की मौजूद है जिहड़ा मेरे कोल छुपांदा पिया। आंदा पुत्तर तैनूं उदों दसांगा जदों जवान हो जाएगा, उदों दसांगा जदों तौरात आलम होएगा, उदों दसांगा जदों इंजील दा आलम होएगा, उदों दसांगा जदों जबूर दा आलम होएगा। मेरी सरकार दे दीवाने हो, जदों बच्चे ने एक गल सुनी है, मेरी सरकार दे दीवानो जदों बच्चे ने एक गल सुनी है, सारी रात बच्चा सोचदा रहा है, गौर करिया जे मेरे भाईओ, मेरे निक्के वीर नूं दुआवां देण वाले हो, मेरे वड्डे भाई नूं दुआवां देण वाले हो, मेरे वीर मंजूर हुसैन नूं दुआवां देण वाले हो, मेरे फिराक कामरान नूं दुआवां देण वाले हो। ये तुहाडियां दुआवां दे मोहताज नहीं यार, यकीन जाणो सब तों मुखलस चीज जिहड़ी है ओह बंदे दे दिल च दुआ निकलदी है जदों किसे वास्ते निकलदी है। मेरी सरकार दे गुलाबो ये जवान अज वेखदा पिया, बाबे ने डिब्बी खिंची ते दरवाजा बंद कर दिता, अज संदूक दा बुआ बंद होया है, सारी रात मुंडा वेखदा रहा है, पता नहीं सवेरे चन चढ़ेगा मैं इहनूं खोलांगा, लेकिन सारी रात जागदा रहा। जदों बाप दी अख लगी है, भाई जाफर गौर करनी मेरे छोटे वीर, जदों अख लगी है बाबे जला बीब दी, जवान ने जाके संदूक खोली है, अज संदूक नूं खोल के रब्बे काबा दी कसम है, मेरी सरकार दे दीवानो अल्लाह आपको बरकत नसीब फरमाए, अल्लाह जनाब नूं इज्जत और बुलंदी अता फरमाए। मेरे लजपाल नबी कौन है उहदे प्यारे दीवानो, जदों सरकार दे उस बाबे नूं जदों अख लगी है, गौर करना भाई, अख लगी है जवान उठया है, संदूक दा ताला खोलिया है, अज ताला खोल के उहदे विचों जदों डिब्बी कढ़ी है, या जुमला सुनाए, या मेरे अगे हाथ बन के कहना मौलवी साहब बस कर दियो, अल्लाह दी कसम है मैं मिंबर छोड़ दियागा, तुसी हुजूर दी सना सानी सुनया जे यार। जदों जवान उठया है भाई हरीफ, इज संदूक दे विचों जनाब डिब्बी कढ़ी है, कैसर भाई अज डिब्बी कढ़ के इज जदों डिब्बी नूं खोलिया है, अज डिब्बी दे विचों सोहणे सोहणे खूबसूरत सफेद रंग दे टुकड़े निकले ने। जदों ने टुकड़िया नूं वेख्या है, जदों टुकड़ा चुकया है, जाफर भाई तड़प जागे लफ़ज़ सुनिया जे, जदों टुकड़ा खोलिया है उस पहले टुकड़े ते की लिखिया होया है, मुहम्मद रसूलुल्लाह। जी बहुत शुक्रिया, जरा सुभान अल्लाह दी आवाज उच्ची, जिन्हें हाले भी समझ नहीं है फिर तुहानू बाबा सखी सुल्तान ही समझा सकदा है। मेरी सरकार दे दीवान जरा गौर से सुनिएगा,
जनाबे सरकार दे दीवाने हो जनाबे जलाबीब ने अज पुत्र नु वेख्या जदों सदूक खोलीए भाई फौजी कामरान बड़ी मेहरबानी सोने शहजादे थोड़ी देर तवज्जो अली हसन बेटा गौर करना अल्लाह तनु सेहत कामिल अता फरमाए जनाबे सरकार दे दीवाने हो उन्हें बच्चे ने एक पर्ची उठाई है लाला जी उदे ते मेरे मोहब्बत दा नाम लिखया है अज दूजी पर्ची उठाई है मंजूर हुसैन भाई उदे ते लिखया होया है मोहम्मद आप भी सच्चा है मोहम्मद खुदा भी सच्चा है मोहम्मद दीन भी सच्चा है सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारक व सल्लम जदों ने तीजी पर्ची खोली आपस भाई गौर करो जदों तीजी पर्ची खोली है उदे ते लिखया होया है जिवे मोहम्मद आला है इज मोहम्मद दी आल भी आला है हां बड़ी मेहरबानी फिर मैं क्यों ना खाना ये दिन ना महीने साल पे मुकनी है ना दिन ना महीने ते ना साल ते मुकनी है ना दिन ना महीने ते ना साल ते मुकनी है ना दिन ना महीने ते ना साल बिस्मिल्लाह मुकनी ना दिन ना महीने एक बारी खुश होके आखो जिन्हां दा कलेजा सुन रहा ना तिन ठर रहा मैनू सुन के इंज करके आखो ना ना दिन ना महीने ते ना साल ते मुकनी ए ना दिन ना महीने ते ना साल ते मुकनी हशर नो तेरे लाल पे मुकनी जिन्हें जिन्हें हाथ है ना जिन्हें रसूलुल्लाह दी शफात करनी कबूल करनी हाथ उठाओ जरा जिन्हें दी चादर मेरे नबी दी ऊंची ना चुकी आज ना दिन ना महीने जड़ा गाजी अब्बास दा नौकर है तनु गाजी दे कट्टे बाजवा दा वास्ता हाथ उठा के ना दिन ना महीने ते ना महीने ते ना साल ते मुकनी ये ना दिन ना महीने ते ना साल ते मुकनी ये ना दिन ना महीने ते ना साल ते मुकनी ये कंड करना सैयदां दे बूहे ते खड़े हो कामरान भाई आज मैं कुछ नहीं आंदा हुण मैं आप ही बदलया बैठा कंड करना तो पंजा नो मुख फेर न पंजा तो कंड करना तो पंजा नो मुख फेर न पंजा तो जन्नत ते जहन्नम दी गल आल ते मुकनी जेड़ा जेड़ा आले नबी ते नमाज सलाम पढ़दा है ओ हलाली बंदा हाथ जाके पढ़े मेरे नाल जन्नत ते जहन्नम दी गल आल ते मुकनी जन्नत ते जहन्नम दी गल आल बिस्मिल्लाह शुक्रिया भाई जन्नत ते जखनम दी गल आल ते मुकनी ये जन्नत ते जखनम दी गल आल ते मुकनी ये कड़ करना तू पंजानो अमुख पैर न पंजा तो जन्नत ते जहन एक बारी मजा लवो जन्नत ते जहन मदी गल आल ते मुकनी
जन्नत ते जहन्नम हफसा पढ़ो जन्नत बिस्मिल्लाह मालिक बरकत है मेरे भाई जन्नत ते जहन्नम दी गल आल ते मुखड़ी जन्नत बिस्मिल्लाह सदा भाई जन्नत ते जहन्नम दी गल आल ते मुखड़ी कंड करन पंजा नो मुख फेर न पंजा तो जन्नत ते जहन्नम दी गल आल ते मुकनी आप सब पढ़ो तुसी कोई पढ़े न पढ़े आपा आज पंतर बाग नु सुनाना है जन्नत ते जहन्नम दी गल आल ते मुकनी बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया जिन्हों का दिल ठरिया सुभान अल्लाह दी आवाज उच्ची जड़ा बंदा सौदा परेशान है ना बोले जिन्हों कि गन्ने घाटा पै गया वो भी ना बोले जिन्हों कि चावलों शावलत घाटा पै गया वो भी ना बोले जिदी पिनशन त्रुकी हुई है वह भी ना बोले जड़ा बंदा सूद खाता वह भी ना बोले जड़ा हराम खोरी करता वह भी ना बोले जड़ा माँ प्यो का प्यादा पे वह भी ना बोले जड़ा माँ गालियां देता गंदा इंसान वह भी ना बोले जड़ा प्यू दे अगे बेअदबी करता वह ना बोले हूँ मेरे नाल ओही बोले जिदी जबान ते खुदा रहिंदा या मुस्तफा रहिंदा बड़ी मेहरबानी सरकार दे दीवाने हो मैं गुजारिश पिया करदा सा मेरे वीर गौर करिया जे जाफर भाई भाई वसीम साहब मेरे करीम नबी दे सलाम दे दीवाने हो ए जवान जदों सरकार दा नाम पढ़िया तीसरी पर्ची दे लिखिया होया है मुहम्मद भी उच्चा है मुहम्मद दी आल भी उच्ची है हुण चौथी पर्ची दे लिखिया होया है जिवें मुहम्मद उच्चा है इंज मुहम्मद दा कुरान भी उच्चा है नौजवान दे दिल च जदों सरकार दा जिक्र आया सुनिया जरा गौर नाल वरफा नाल लका जिक्र मेरे महबूब दी अजमत सुनी अल्लाह दी कसम है दिल विच खुशियां लहर दौड़ियां हुण सारी रात अख लग गई है सवेर दा वेला होया है गौर करिया जरा जवानों तुहानू खुदा दा वास्ता जे यार जदों सारी रात निके भाई गुजरी है सारी रात करवट बदलदा है कदी आसमान वल मूह करके आंदा सोहणिया तेरा नाम पढ़िया है आसमान से रहना ते थले आ जाओ अगर जमीन से रहना ते मैनू सामने जियारत कराओ हुण दिल नहीं लगता तुहाडे बगैर हुण बगैर तुहाडे दिल नहीं लगता सिर्फ महफिल सजा के चुप रहण दा कम नहीं है महफिल गौर नाल सुनण दा कम महफिल पाक मेरी सरकार दे दीवानो सिद्धियां गल्लां जनाब ने नाराज नहीं होना मेरे करीम नबी दे दीवाने हो सारी रात गुजरी है लाला जी सवेर ਹੋਈ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਆਫਿਸ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲullah ਦੀ ਔਲਾਦ ਨਬੀ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਬਛੜਿਓ ਮੇਰੀ ਆਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਦ ਦੀ ਨੁਕਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਦ ਦੇ ਨੁਕਰ ਆ ਰਸੂਲullah ਦੀ ਔਲਾਦ تشریف ਫਰਮਾਏ ਜਰਾ ਗੌਰ ਤੇ ਕਰਿਆ ਜੇ ਨਾ ਸਵੇਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਭਾਈ ਅਸਦ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਜਵਾਨ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਖਾਨੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅੱਜ ਬਾਪ ਨੇ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਸਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਖਾਨੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਹੋਈ ਬਾਬਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਹੈ ਵੇਖਣਾ ਜਾਫਰ ਭਾਈ ਇਜ ਬਾਪ ਦੇ ਗੁੱਟ ਚ ਫੜ ਕੇ ਜਵਾਨ ਬੋਲ ਕੇ ਆਂਦਾ ਹੈ ਆਂਦਾ ਬਾਬਾ ਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਗੌਰ ਨਾਲ ਭਾਈ ਜਾਨ ਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬੋਲ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬੋਲ ਕੇ ਬੱਚਾ ਆਂਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਪੜੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਰਸੂਲullah ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪੜਿਆ ਹੈ ਆਂਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਿੱਥੋਂ ਪੜਿਆਈ ਆਂਦਾ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਜਨਾਬ ਕਿਤਾਬ ਛਪਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਡਿੱਬੀਆ ਪਈ ਸੀ ਉਸ ਡਿੱਬੀਆ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਪੜਿਆ ਉੱਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਮ ਸੱਚਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹਦਾ ਖੁਦਾ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਆਲ ਵੀ ਸੱਚੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਆ ਜਜ਼ਰਾ ਚੱਲ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੋ ਜਾਵੀਏ ਉਹਨਾਂ ਕਾ ਪੁੱਤਰ ਧਿਆਨ ਕਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸਾਡੇ ਬੂਵੇ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬੂਵੇ ਤੇ ਕਿਉਂ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਦੱਸ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੋਣਾ ਸਨੀ ਭਾਈ ਜੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ ਭਾਈ ਵਸੀਮ ਅੱਜ ਬਾਪ ਨਾਲ ਤਕਰਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅੱਜ ਬਾਪ ਨਾਲ ਬਾਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ
रोंदियां रोंदियां बच्चे दी अखां चों आंसू आ गए। हाथ बन के आंदा फिर बाबा अज तो बाद प्यो पुत्र वाला रिश्ता जुदा हो रहा है। मैं मुस्तफा दवा तू यहूदी है, आज तो बाद मेरा तेरा ताल्लुक खत्म हो जाएगा। आज बाप ने बाजू तू फड़िया वो ते थप्पड़ मारे ने आंदा मोहम्मद नु वेखिया ही कोई नहीं हो ते फिर भी प्यार करके बैठा है। आंदा बाबा ए ते गल जड़ा बिन देखिया मजा है वेखण दा मजा नहीं, उंज वेखे ते फिर भी सुभान अल्लाह, बिन वेखे ते फिर भी सुभान अल्लाह, नाले रोई जांदा है ते नाले आंदा की सोने आ। अगर आया तो एक बारी मेरे सामने आ जा, मैनू ताने बेवजदे ने। अगर इश्क दी मंजिल च आ ही गया है ते कदी मेरे सामने आ जा, मैं तुहाडा दीदार करा। अज बाप ने थप्पड़ मारे मुंह ते, अज इतना मारिया लहू लुहान कर छड़िया। तवज्जो मेरे वल शहजादे जवानो, मेरे वीर दी शादी दे मौके बैठे वाले हो, सुनो मेरे नबी दा इश्क खुदा दी कसम है, मेरी सरकार दे दीवाने हो। ये जवान नाले रोई जांदा है, बाप ने इतना मारिया जाफर भाई, तुहाडियां आंसुआं दी कसम है मेरे निक्के वीर, इतना मारिया है हड्डियां टुट गईयां ने, वखियां टुट गईयां ने। अज पैरां दी उंगलियां बाप ने तोड़ छड़ियां। उन्हां दा इक वड्डा आलम यहूदियां दा, उन्हें आख्या जलाबी पागल हो गया है, इतना बच्चियां नूं नहीं मारी दा, इहदा जुर्म की है। हुण बाप बोल के आंदा इहदा जुर्म ए वे, ए बार बार मुहम्मद दा नां लैंदा है। अज बच्चे दी जबान बोली है, आंदा बाबा अगर ए जुर्म ए इक वार करांगा, सौ वार करांगा, लख वार करांगा, जिंदगी चली जाएगी, पर मुस्तफा नाल मैं प्यार करांगा, जिंदगी चली जाएगी, मुस्तफा नाल प्यार करांगा। मेरे बेलियो अगर है थोड़ी खसूसी तवज्जो, अगर थोड़ा दिल लग गया, मन मन गया है, तो जरा एक बारी हुजूर दे जिक्र वास्ते सुभान अल्लाह दी आवाज, मेरी करीब नबी दे प्यारे गुलामो, ए जवान इतना मारे हो। अज यहूदी आखन लगे इंज करो, इहदे कपड़े उतार, इहदे जिस्म दे कपड़े उतार दिओ। अज जदों कपड़े उतारन दा आर्डर होया, हाथ बन के आंदा बाबा एक चादर दे दियो, कड़ी जिस्म ते ढक लवा। उन्हूं चादर मिली, अद्धी चादर फाड़ के जिस्म ते पा ली, अद्धी नाल लक ढक लिया। हुण कैदी हो के कमरे च बंद कर दिता है, हुण या सारे सो जावे जे लम्मे पै जाना, या मेरे सरकार दे इश्क च मस्त हो जाना। मेरे करीब नबी दे दीवाने हो, ए जदू जवान नूं कमरे च बंद कीता है, अज 14 रातां ते 14 दिन बीत गए ने। ना बाप रोटी दित्ती है, ना बाप ने पानी पुछया है, ना मां नूं आर्डर है पानी देण दा, ना वीरां ते भैणां नूं पानी देण दा आर्डर है। इक दिन 14 दिनां तों बाद जलाबीब दी घरवाली अहबाब दी अम्मी बोल के आंदी है, वे जलाबीब आखिर मैं मां वां, मेरा दिल नहीं लगदा, पता नहीं मेरे पुत्र ने कुछ खादा भी है कि नहीं, जा जरा पता दे कर तेरा पुत्र जिंदा है कि मर गया है। अल्लाह वास्ते जरा गौर करना, जरा बेलियो जदू जलाबीब ने भाई कामरान 14 दिनां ते 14 रातां तों बाद इंज दरवाजा खोलिया है, अगे जवान मुहम्मद मुहम्मद पिया करदा है। अज बाप ने मुंह ते थप्पड़ मारिया है, आंदा तेरा हाले इश्क उतरिया नहीं। आंदा बाबा ए गल्लां होर अगे वध गईयां ने, बाबा तू आंदा इश्क उतरिया नहीं, ए गल्लां अगे गुजर गईयां ने, इतना बाप ने मारिया ते रो के पुछदा है, ओ तेनू 14 दिन ते 14 रातां हो गईयां ने, कुछ खादा भी नहीं हो, कुछ पीता भी नहीं हो, जिउंदा कीवें वे। इस लफ्जा दी कदर करिया जे मैं परदेसी आ, दुआ दियांगा तुहानू। अज जवान उठ के आंदा बाबा जदों मैनू भुख लगदी है मैं मुहम्मद दा नाम लैंदा वा, मेरी भुखां भुख है। तवज्जो के नहीं तुहाडी है गौर के कोई ना, गुलाम अब्बास जवानों शेरो दिल खुश हो रहा के नहीं हो रहा,
सरकार का जिक्र सुन के मेरे वड्डे फिरावां का दिल खुश हो रहा कि नहीं हो रहा। फिर मैं सरकार दे दीवालों आंदे जो मैनू भुख लगती है मैं मुहम्मद दे नाल जिक्र तेरे यार दा बौला करेंदा भी ना आवे तो फिर कुछ भी नहीं आना। जिक्र तेरे यार दा मौला करे दारे वजा जिक्र तेरे यार दा मौला करे दारे वजा जिक्र तेरे यार दा मौला करे दारे वजा तू भी राजी मेरे अपना हाँ थरेदार बजा जिक्र तेरे जड़ा जड़ा खुश बैठा दरा खुदरा जिक्र तेरे यार दा मौला करे जी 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 तू भी राजी मैं भी अपना यहाँ ठरे दारे बजा जिक्र तेरे यार दा मौला करे सुनया तेरा हनीफ साहब ते दमेदा एक जो है आ जाओ भाई तुसी ते दमेदा एक जो है महबूब ता बल्की करूं करना क्या है अरशा उत्ते बिस्मिल्लाह अरशा उत्ते तू ना खिने इत में चुमेदार जेदा जिदा चुमन चुमान अकीदा ना जड़ा पीरां दे हाथ चुमदा आखरी बारी हाथ उठा के रख बड़ी मेहरबानी तेरा मेदा एक जो है महबूब ता बल्की करूं अरशा उत्ते तू ना खिने इत में चुमेदार बजा जी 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 जिक्र तेरे यार दा मौला करे दारे वजा एक बार तुसी भी कसम तोड़ दियो हाफ़ साहब और तुसा नहीं पढ़ना आखो हाँ जिक्र तेरे यार दा मौला आओ मेरी सरकार दे दीवानों गल मुकम्मल करा हजूर दे सना खान तशरीफ ला रहे ने फिर तुसा उन्हां नूं समाद करना मेहरबानी मेरे लजपाल भी अखों ने दीवाने हो अज बाप ने आख्या यार हाले तेरा इश्क नहीं उतरिया तवज्जो भाई हाले तेरा इश्क नहीं उतरिया शबाज भाई सुनिया जे तेरा गौर नाल आंदा बाबा इश्क दियां गल्लां अगे हो गईयां ने अज सोने बाप ने फिर मारिया सोने शहजादे नूं इतना मारिया फिर यहूदियां दा आलम आंदा जालिम इतना ना मार जवान नूं इहदियां हड्डियां ते पहले ही टुट गईयां ने इंज कर इहनूं इत्थों कैद खाने च बाहर कढ मैं सुनिया मोहम्मद मक्के च मदीने हिजरत करके आ रहे ने सनी भाई तवज्जो दरा मोहम्मद मक्के च मदीने हिजरत करके आ रहे ने उन्हें मदीने जाना है इन्हां तो पहला पहला तुसी इंज करो बिस्मिल्लाह खुश आमदीद मेरे छोटे भाईओ बिस्मिल्लाह खुश आमदीद मैं खुश आमदीद कहना नबी दा फरमान पढ़ रहा मेरे शहजादे तशरीफ ले आओ मेरी सरकार दे दीवानो गौर से सुनिएगा इमाम अंबिया अलैहि सलाम दे दीवानो अज जवान नो उन्हें के इंज करो इन मदीने इस जगह तो कड़ो इन्हों मक्के दे मदीने जो 700 मील दूर ले जाओ 700 मील दूर ले जाके इन्हों या मार दवे आ जाए
21 बकरियां दित्तियां, किसी ने 300 बकरियां लिखियां, नाले 7-8 जवान दिते। जवान नु जंगल च छोड़ आओ, इदा इश्क उतर जाए मेरी सरकार दे दीवाने। नाले जवान नु जवान समझांदे ने पाए। जाफर भाई जवान बोल के आंदा है, आंदा भावे जितना समझाओ असा प्यार मुस्तफा नाल पा बैठे हां, असा इश्क मुहम्मद नाल कर बैठे हां, असा दिल मुस्तफा नाल ला बैठे हां, असा दिल मांगड़ी हजूर नु दे छड़िया, दर्द दिल असा मुस्तफा नाल पा लिया है, असा इश्क दिया हुण पीगा मुस्तफा नाल पा लिया ने। भावे तुसी मेरी जान कढ़ लो लेकिन सरकार दी मुहब्बत नहीं जा सकदी। जंगल च चले गए, असर दा वेला होया, आसमान तो बारिश वसन लग पई है। अज बकरियां जनाब गार छुप गईया, जवान दौड़ गए। हुण जुमला सुने मेरे छोटे वीर, यकीन जानो जदों कल्ला बचिया है, हाथ विच हाथ कड़ियां, पैरां विच बेड़ियां, गले विच तौक पाया होया है, आसमान वल मुंह करके आंदा है, नीली छत दिया मालका तेरे मुहम्मद नु मैं वेखिया कोई नहीं, मैं तेरे यार नु वेखिया कोई नहीं, तेरे महबूब नु वेखिया कोई नहीं, तेरे यार नु तकिया कोई नहीं, तेरे लजपाल नु वेखिया कोई नहीं। अगर मेरा इश्क सच्चा है, मेरिया हाथ कड़ियां तोड़ दे, मेरे गले दा तौक तोड़ दे, मेरे पैरां दियां बेड़ियां तोड़ दे। इतने लफ्ज कहण दी देर होई, हाथ कड़ियां टुट गई, थले दा तौक डिग पिया, पैरां दियां बेड़ियां डिग पईआं। हुण मदीने दा रात वेख्या नहीं सी, नाले रोंदा जांदा है, नाले आंदा की जांदा है, ऐ सबा मुस्तफा से जा कहे ना, गम के मारे सलाम कहते हैं, ऐ सबा मुस्तफा से जा के ना, गम के मारे सलाम कहते हैं। यार जेड़ा जेड़ा मदीने जाना चाहता है, मिलके आखिरी बारी आखो, फिर तुसी मेरे शहजादे भाई नु सुनिया जे, ऐ सबा मुस्तफा से जा कहना, हम के मारे सलाम कहते हैं, सबा मुस्तफा से जा कहना, हम के मारे सलाम कहते आखो, मिलके आखो, सबा मुस्तफा से जा कहना, हम के बारे सलाम कहते हैं, याद करते हैं तुमको शाम और सहर, दर्द बारे सलाम कहते। मैं तेरी कहूंगा, इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया, कभी हम भी कहें आका हमने भी मदीना देख लिया, है सबा मुस्तफा से जाके। आप सब एक मिनट, जेड़ा तुहाडे च जवान नू गुंगा ना, ओ ना बोलते मुंह थले कर लव्या जे, मैं समझांगा ओ मुंह इस काबिल ही नहीं जेड़ा मेरे नबी दी नात नहीं पढ़ सकदा, जेड़ा मुंह काबिल है हजूर दा जिक्र वास्ते। आखो जरा, सबा अच्छा जेड़ा जेड़ा मदीना शरीफ जाना चाहता और पढ़े, याद करते हैं आपको शाम और सहर, दर्द मारे सलाम। जवान चलिया मुख्तसर गल करा, हदीस पूरी करा, सरकार दे दीवानों ए टुरदा टुरदा जदों मदीने दी जूं आ गए।
ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਰਲੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਆ ਗਿਆ सरकार जिंदा ने याद रखना उस दौर की गल कर रहे हैं जो मेरे मुस्तफा हयात ने अगला रिजल्ट सुनो जरा सरकार हयात ने मैं जिन्ना बदामा बदा सकना मैं सवेर तक लैके सवेर तो लैके कल की सुबह तक मैं इस हदीस में पढ़ा तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ सकना लेकिन मैंने एहसास है अपने दोस्तों अपने भाइयों का सामने की रामी कदर मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम के दीवानो जो मदीना पाक की जू आई मस्जिद नबी शरीफ आई सरकार देख साहबी बैठे ने एडा सोहना साहबी हजूर का नौकर सामने बैठा है जाके सलाम करके जनाब आबाब जलाबी बंदे ने और सोने हो मेरा किथे यार वेखिया जे थोड़ी मेहरबानी जी तुसा किथे मेरा यार वेखिया उन्हें क्या बेलिया पैर च जुत्ती कोई नहीं जुत्ती पवावा रोटी खवावा पानी पिलावा उन्हें जो मैं पूछा मैं जवाब दे मैं जुत्ती की लोड़ नहीं मैं पानी की लोड़ नहीं मैनू लिबास की लोड़ नहीं मेरा यार वखा हूँ जो बंदा नहीं बोलेगा मैं उस बंदे नू छड्डा कलमा सुने ते बच के तेरा जवाब दे अज उन्हें दसो तुहाडे यार का की ना है उन्हें क्या मेरे यार का ना है मुहम्मद रसूलुल्लाह आपको अल्लाह सलामत रखे आप हयात रहे जिंदगी हो आपकी सुभान अल्लाह कह सकते हैं अल्लाह के नाम पे शुक्र है या अल्लाह तेरा शुक्र है भरा बोल पहने हजूर दा नाम आया ना सरकार दा साहब खड़े हो गए रजी अल्लाह ताला अनु हाथ चुमया फरमाया जी दा तू यार है मैं ओदा गुलाम हां अगला लफ्ज सुनो मैं जेड़ा लफ्जों दी कदर कदर वाला बंदा ना उंदे नाल गल कर रहे हैं ज़ियारत करना खुदा दी कसम साहबी रसूल सामने अखां चों आंसू बहा के आंदे ने कित्थों आयो फरमाया जिन्हों मिलन आया सारा कुछ जानदा जिन्हों मिलन आया सारा कुछ भाई पढ़े लिखे बैठे सुनिए मैं जिथों आया मैनू जानदे ने जरा वखा दे ज़ियारत करा दे रसूलुल्लाह दे सहाबी ने भाई अबू हुरैरा इंज पकड़िया ना खुदा की कसम बाजू चो इतनी देर जिन्हें मेरे भाई का खारे जिते तुसी उठ के आयो इतनी दूर हजूर बैठे सन आशियाने मुस्तफा दे जिथे मक्के जाओ अज भी मेरे मुस्तफा का घर मौजूद है हजूर उत्थे बैठे सन ते सरकार दे दीवाने ने हाथ च फड़िया सामने लै गए ते हाले हजूर सामने सन ते जिबरील मुस्तफा की बारगत पहुँच के आंदा सोना जिहड़ा आ रहा ना इंदा खड़े होकर इस्तकबाल करया जे बड़े दुख नाल आ रहा बुजुर्ग उ जपी पाई तो लिया होंगे हुजूर दे सना खान असी इस्तकबाल करिए हुजूर दा गुलाम आवे पढ़न वाला असी इस्तकबाल करिए ओए हाले समझ नहीं जी आई मैं सदके जावा मदीने दे ताजदार तो मिलन गुलाम आया ते इस्तकबाल नबियां दा इमाम पिया करदा हुजूर खड़े हो सरकार ने इंज बाजू खोले दुनिया के इश्क में मुबतला होने वाले जवानों सुनो जरा कभी इस रमज को अपने दिल में हकीकत समझो दुनिया से प्यार करने वालों ये झूठ है दुनिया धोखा है असल हकीकत मेरे मुस्तफा का इश्क सरकार ने सीने न लाया छोटे भाई हुजूर ने सीने न लाया सुनियो नंगा पलंगा अद्दी चादर जिस्म
अद्धी चादर लक ढकिया नहीं पाई मेरे आका ने मुजम्मल दी चादर उतार के जवान दे जिस्म सरकार ने कलमा पढ़ाया हुण जड़ी गल मेनू खा गई है तुसी समझो ना समझो सरकार ने अपने कोल बिठाया कलमा पढ़ा के हुजूर लंगर कर रहे सन मेरे आका ने मिट्टी दे प्याले च छोटे भाई मिट्टी दे प्याले च सरकार ने लंगर चबा चबा के ना उदे मुंह च बुरकियां पानियां शुरू कर दितियां सरकार दे गुलामां दी चीखां निकल गईयां या रसूल अल्लाह इह केड़ा मुकद्दर वाला बंदा है जिथे हसन ते हुसैन खाना खांदे रहे जिथे जहरा बीबी बतूल खाना खादी रही जिथे सरकार दे सीने ते लेट के इमाम हुसैन जैसी हस्ती जबान चूसदी रही अस उसे जबान च लगया खाना आबाब पिया खांदा है खुदा दी कसम चीखा निकल गई जनाब जनाब आबाब दियां हुजूर ने खड़ा कर दिता आवाज ही सोना ये सिर्फ तेरा यार नहीं ये मेरा भी यार है अज तो बाद मुस्तफा का भी यार आमीन गिरामी कादर हुजूर ने इन्हू टोरिया सरकार ने गुलाम नु फरमाया इन्हू ले जाओ ते पीछे हुजूर ने इशारा करता फरमाया जिन्हें जंती देखना हो मेरा अहबाब वेखना गुलामा ने मुस्तफा दौड़ के या रसूल अल्लाह इन्हें ते नमाज भी नहीं पढ़ी इत्थे बहुते नमाजें ते मान करने वालो हजूर ने तो जकात भी नहीं दी इन्हें तो सखावत भी कोई नहीं की थी तवज्जो है इन्हें तो सखावत भी नहीं की हजूर ये जद्दी किवें हो गया फरमाया रब नमाजा नहीं वेखदा रब रोजे नहीं वेखदा रब जकाता नहीं वेखदा रब दिल च मुस्तफा दा प्यार वेखदा है सू या कोई नहीं सू नमाजा ते बाद दी गल कबूल कदू होनिया ने कदू होनिया ने उदी मर्जी है कबूल उदू होनिया ने जो दिल च मुस्तफा दा प्यार आ जाएगा खुदा दी कसम है कित्थू चलिया कित्थे शाम कित्थे मदीना शरीफ कित्थे यमन कित्थे मदीना सरकार ने सीने नाल लाके प्यार कीता ते हजरत अहबाब नु पुछया ओ यार तेनु केड़ी शै ने कलमा पढ़न ते मजबूर कीता सी फरमा वरफा ना लक जिक्र रख मैं सोने दा जिक्र सुनया सी कि जिदा जिक्र एडा सोना है खुदा जानदा मुस्तफा आप किड्डा को सोना उस मुस्तफा किड्डा को सोना उसी आखिरी शेर पढ़ के दो सवालों का जवाब दे इजाजत चाह रहे हैं हजरत सखी सुल्तान उल आरिफीन सखी सुल्तान मोहम्मद बाहू सरकार फरमाते ने ए तन मेरा ए चश्मा मांगोवे ते वे मुर्शिद वे खनर जा ओलूलू दे मुडलखा अलख चश्मा एक कोला एक कजा हाफजी राजी रवे आज इतना डिठिया और मेनू सबार नया वे ते मैं होर कि दे बल बचा तू मुर्शिद दा दीदार या बाहू आखिरी बारी छोटे भाई जरा एक बारी कैमरा खो मैं सोने जड़ा जड़ा मुर्शिद वाला बैठा हाथ उठाए मुर्शिद दा दीदार है बाहू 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 मुर्शिद दा
दीदार या बाहो मैनू लख करोड़ा चाहूं मुर्शिद उच्चा ते मैं उच्चिया दे संग लाई भला होवे इना उच्चिया दा बाहू जिना नीवेया नाल निभाई नाराय रिसालत नाराय खिलाफत नाराय हैदरी उलमाए अहले सुन्नत बहुत शुक्रिया जाफर भाई ताजदार खत्म नबुव्वत उची आखो ताजदार खत्म नबुव्वत ताजदार खत्म नबुव्वत सवा घंटा हो गया मैंने खिताब कर दिया शायद इस तो वाद हो गया मैंने लेकिन जिन्हों जिन्हों टाइम देता हो ना उस टाइम ते पढ़ाया करो कोशिश करो थोड़ी बड़ी मेहरबानी मामलात अपने साड़ा थे बाकी हर बंदे दे अपनी मसरूफियत ग्रामी कदर दोस्तों मेरे भाइयों जितने उन मैं आगे जाना उदी छुट्टी हो गई वो फिर ऐसे सवेरे भुगतान की बिछाना की होना फिर सानू कदी किसे पूछा भी नहीं पाजी तो उन्हें सवेरे की गुजरी गुजारिश है अल्लाह पाक सदात गिरामी आपका आना हमारे लिए बस फखर आपका जाना भी हमारे लिए बस फखर के हुजूर की औलाद आए फिर भी सुभान अल्लाह हुजूर की औलाद जाए भी फिर भी सुभान अल्लाह हुजूर का जिक्र अपने दिल में हुजूर की मोहब्बत अपने दिल में एक सवाल है आप साहब का एक सवाल है मुदस्सर भाई का दो दो लफ्ज में कह देना भाई का सवाल सी कि जेडे पैसे सुटे जाते हैं यह जायज ने कि नाजायज ने बाकी तुसी सारे जानते हो शरान तौर पे इदी कोई तहकीक मैं किसी पासे कोई नहीं पढ़ी शरान तौर पे ए है अकीदत ए है मोहब्बत ए मोहब्बत ए अकीदत ए प्यार है जिदा दिल करदे सुटदा है दिल करदा है अदब नाल रख देवे इतनी जड़ी बारीकी होंदी है ना इनू बंदा अपने दिल च वैसे छुपाई रखे ते उहदा ज्यादा सवाब होंदा है शरान तौर देते तुसी आखो ना जी बुजुर्गां ने मिलना साडे फकीर लोग आंदे ने कि पुत्तर इहदे उत्ते ना कुछ मामलात ते कदी अहमद लिखिया हुंदा है कदी मोहम्मद लिखिया हुंदा है भी जदों तुसी सुटदे हो पैरां जांदे ने ओह फिर बेअदबी हुंदी है कोशिश करिया करो ए नहीं कि हुण मेरा बिरहा आया ते मुड़ तुसां कुछा नहीं देणी ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਪਤਾ ਪੂਰਾ ਨਾ ਸਵੇਰੇ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਵੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਮੇਰੇ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਵਾਰੀ ਠੀਕ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਰੀ ਫਤਵਾ ਦੇ ਗਏ ਆ ਚਲੋ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਕਤਨ ਇਹ ਫੁਕਹਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਦੀਨ ਆਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਤੇ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਇਹਦਾ ਬੇਅਦਬੀ ਹੁੰਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਅਗਰ ਦੇਣਾ ਨਾ ਆ ਵੇਖੋ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਪੈਸੇ ਉਹ ਮੈਂ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲੈ ਨੇ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਡਰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਮੂਵੀ ਚੱਲਣ ਡਈ ਹੈ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਵਾਲਾ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਤੇ ਸੌ ਵਾਲੇ ਥੱਲੇ ਉਹ ਵੀ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਬੰਦੇ ਵੀ ਇੰਨੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੰਨੀ ਬਣਾ ਕੇ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਜੀ ਉਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ ਪਿੰਡੀ ਤੇ ਉਹ ਕਿ ਡੇਢ ਘੰਟੇ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ ਜੀ ਪੀਰ ਅਮਾਨੁੱਲਾ ਸਵਾਗੀ ਆਲ ਹੁਸੈਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹਨੀਫ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਡੇਢ ਘੰਟੇ ਚ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਢੂੰਡਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਨਾ ਛੁਰੀ ਲੱਭੀ ਨਾ ਕੋਈ ਟਾਂਕੇ ਮਾਰਨ ਦੀ ਸੂਈ ਲੱਭੀ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਉਹ ਬਸ ਆਪਣੀ ਵਿਊਜ਼ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮਸਲਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇਹ ਵੇਖੇ ਅਦਬ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ادب دا طریقہ ہے باقی ہے محبت ایک میرے دوست نے سید زادے شاہ صاحب نے شاہ کوٹ دے اے اپ سب سنیں جدو جدو میرے رسول دی بیٹی دا نام ہوندا سی نا تو اپنی ماں دے ناں تے سوا لکھ واری کھڑا ہویا ہے سید لیکن ایک میں لفظ کہنا چاہنا ایتھے کوئی نوجوان اپنی ماں دی بے ادبی کرے نا رسول اللہ دا حکم ہے او جانمی ہے اگر تیری امی دی کوئی بے ادبی کر جائے تے جانمی ہے تے جڑا نبی حسین دی امی دی بے ادبی کر جائے او کڑی تھاں جنت وچ وڑ جائے گا مینوں او وی تے دسیا جائے
शाह साहब ना पैसे सेट रहा सन ऐ मेरा देखे जी हाफिज हाफिज थोड़ी मोहब्बत है ते किसे बंदे ने इंज विच खलो के सवाल के दोना कर बाबा जी इंज पैसे ना सेटो फरमाए ते पैसे ने ना मेरी जान भी होवे ते अपनी मां दे नाम तो वार दे दूसरा मसला मुदसर भाई किधे गए मसला पूछे आप ही कोई नहीं सुभान अल्लाह इश्तिहार छपते ने नामे मुहम्मद लिखा होता छपाना चाहिए कि नहीं लेकिन मैं भी आना छपना चाहिए मैं भी आना नहीं छपाने चाहिए मसीह का ऐलान कराओ एक अद्धा बैनर फ्लैक्स वाला बना के किसी दीवार दे नाल चिपका दियो असि अपने अखां नाल वेख्या है नाली विच जदों ते लिखिया होंदा मुहम्मद रसूलुल्लाह ओ नाली च पिया होंदा मैं अपने अखां नाल मैं इस चीज ते इहदे नूं आखांगा छापो मैं की इह साडा नाम होएगा साडा नाम लेना उच्चा नाम मेरे खुदा दा उच्चा नाम मेरे मुस्तफा दा उच्चा नाम पंचन पाक दा उच्चा नाम मुस्तफा दे आल ते आल दे असहाब दा उच्चा नाम औलिया अल्लाह दा कोशिश करा करो जेड़े इश्तिहार छाप दे ना ऐ हुण तुसी वेखना है कल महफिल हो जानी है आ जा मुदसर भाई इहदे ते मैं 1100 भी तेरे तो लेना है ठीक है जरा जल्दी आ जा तेरे हक च पिया बोल दा गुजारिश है वे ए बिल्कुल बेअदबी आका जानी दे नाम दी बेअदबी नहीं होनी चाहिए और दूसरा मसला एक और तुहानू दसा फिर मेरे निक्का भाई पढ़े ऐ अक्सरिया तस्वीर 12 रबीउल अव्वल शरीफ नूं केक कटदे इत्थे ते बदन कटींदा कि नहीं कटींदा इत्थे ते आपां साल गिरा बड़ी कदी नहीं मनाई ते ओह ते बड़ी दूर दी गल आ जी इधर मेरे केक दे उत्ते हजूर दा नाम लिख के फिर छुरी चला देने केड़ा गुलाम है मुस्तफा ऐ तेरा रजब गुजरिया है मौला अली बादशाह दा जश्न मनाया गया हजारों हजारों दे केक उत्ते अली बादशाह दा नाम लेके छुरी नाल कटिया जा मैं कई बंदे नु मैसेज कीता मैं कहा कुछ खुदा दा खौफ ए केड़ा जश्न है नाले अली मौला दा नाम उत्ते लिख के उत्ते छुरी चलाना ए अकीदत नहीं केक जरूर कट पर तेरे दिल च अली दा हया होना चाहिए केक जरूर कट तेरे दिल च मुस्तफा दा अदब होना चाहिए ए समझ आ गई है जी कि इश्तिहार छापो दरबार शरीफ तो यकीन जानो जाफर भाई अलावा साहब लोग जनाब शाह जोर ते राह नहीं लभदा वचन दी पूछन नूं फड़ी हुई ਤੇ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਡਿੱਗ ਨਾ ਪਵਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਵੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਵੱਜਦੇ ਹੋ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਕਿਆ ਕਲਮਾ ਕਿਹਦਾ ਪੜਿਆ ਜੀ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਫਿਰ ਇਸ ਕਲਮੇ ਦਾ ਇਤਰਾਮ ਵੀ ਰੱਖਣਾ ਕੋਈ ਕਾਜ਼ੀ ਕੋਈ ਈਸਾ ਜੈਸਾ ਬਗੈਰਤ ਉੱਠ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਬਕ ਬਕ ਕਰੇ 1973 ਦੇ ਐਨ ਤੇ ਬਦਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਬੁੱਢੀ ਕਾਦੀ ਆਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ और उन्होंने आके जी अपना कुरान छाप सकते हैं तबलीग कर सकते हैं और मस्जिदा बना सकते हैं उस पास टुर जाए सारे बुद्धू नहीं सारे कुकू नहीं सारे सिर्फ मुर्गियां लत्त खाने वाले नहीं रसूलुल्लाह नौकर भी मौजूद ने
ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਇਨ ਦੀ ਤਰਮੀਮ ਹੋਈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਾਜ਼ੀ ਫੈਜ਼ ਈਸਾ ਜੈਸੇ ਕਈ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਚ ਕੱਢ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਗਰਦਨ ਕੱਟ ਦੇਾਂਗੇ ਕਿਉਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਖੂਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਆ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਆ ਇੱਥੇ ਹੋ ਬੇਟਾ ਜੀ ਜੀ ਲਗਾਓ ਨਾਰਾ ਜੀ ਫਕਤੁਲਹੁ ਕਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਨਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ 1973 ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਪੜਿਆ ਜੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਗੁਲਫਕਾਰ ਭੁੱਟੂ ਨੇ ਸਾਈਨ ਕੀਤੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸਾਈਨ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਦੇ ਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਫਾਂਸੀ ਵੇਖੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਲਾਮਾ ਆਸਿਫ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬਾਤ ਤੇ ਇਤਫਾਕ ਕਰਨੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਉਜ਼ਾਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੀਆਂ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗੱਦੀ ਤੇ ਸਭ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠੇ ਉਲਮਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਸ ਇਖਤਲਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਮੈਂ ਬੋਲ ਕੇ ਚੱਲਿਆ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿਹੜਾ ਆਵੇ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਦਹੀ ਲਾ ਦੇਣੀ ਜਦੋਂ ਇਤਫਾਕ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਦੇਰ ਤੱਕ ਕਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਾਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਹ ਬੇਇਤਫਾਕੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਸਵਾਈਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਹਕੀਕਤ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨੇ ਅਬੂ ਰਾਵ ਬੇਟੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਇੱਕ ਜ਼ਾਤੀ ਤਾਲਕ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਘਰੇਲੂ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ ਬੱਚੇ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹ ਜਵਾਨ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਭਾਈ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਸਵੇਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਤੁਸੀਂ ਲੱਗੇ ਰਹੋਗੇ ਸਵੇਰੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨੇ ਬਰਕ ਜਦ ਤੱਕ ਇਤਫਾਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਉੱਥੇ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਹੋ ਕੁਛ ਸਕਦਾ ਖੁਦਾ ਰਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣੋ ਇਹਨਾਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਹਾੜੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਦੇ ਝੰਡੇ ਥੱਲੇ ਖੜਾ ਅਗਰ ਕਦੀ ਐਸਾ ਮਾਮਲਾ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਉੱਠੋਗੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲੋਗੇ ਨਵੀ ਸ਼ਹੀਨ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲੋਗੇ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਵਾਰ ਦਿਆਂਗੇ ਮਾਨ ਵਾਰ ਦਿਆਂਗੇ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਵਾਰ ਦਿਆਂਗੇ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਆਂਗੇ ਪਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋਣ ਦਿਆਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਂ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ।